To watch more of Bollywood entertainment, download Shemaroo Me app now. दिल्ली में मुगल सल्तनत जब सिर्फ नाम की ही रह गई तो लखनऊ तहजीब का मरकज बन गया। इसी लखनऊ के शौकीन मिजाज पैसे उड़ाना ही काम समझते हैं। इस तहजीब का एक और पहलू भी था। इस शौकीन रियाया के सरताज हैं नवाब वाजिद अली शाह, जिन्हें राजकाज के अलावा हर तरह का शौक है। जाने आलम दस्ता मुबारक, जाने आलम दस्ता मुबारक, युग युग जियो सदा मिलाजो, युग युग जियो सदा मिलाजो, आकर पिया तक दस्ता मुबारक, जाने आलम दस्ता मुबारक, जाने आलम दस्ता मुबारक, जाने कभी कभार वाजिद अली शाह दरबार भी सजा दिया करते हैं। उन्हें हुकूमत करना पसंद न सही, अपना ताज बेहद पसंद था। 5 साल पहले की बात है, उन्होंने इसी ताज को बड़ी शान से लंदन की एक नुमाइश में भेजा था और इस ताज की नुमाइश पर आप जानते हैं एक अंग्रेज ने क्या फिक्रा कसा था? The wretch at Lucknow who has sent his crown to the exhibition would have done his people and us a great service if he'd sent his head in it, and he never would have missed it. That is a cherry that will drop into our mouths one day. अवध के सरताज का सर और चेरी की तरह हड़प किया जाए? कि ये अल्फाज हिंदुस्तान के गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के हैं। शायद चेरी लॉर्ड डलहौजी का पसंदीदा फल है। पिछले 10 साल में कितनी चरियां साफ कर चुका है, पंजाब, बर्मा, नागपुर, सतारा, झांसी। और अब एक ही चेरी बाकी है, अवध, जिसकी अंग्रेजों से दोस्ती 100 साल पहले नवाब शुजाउद्दौला के जमाने से चली आ रही है। अब ये नवाब शुजाउद्दौला की हिमाकत ही थी कि वो अंग्रेजी ताकत को चुनौती दे बैठे। नतीजे में मुंह की खानी पड़ी, लेकिन अंग्रेज सरकार का बड़प्पन देखिए, सल्तनत जब्त नहीं की, बस एक दोस्ताना अहदनामे पर दस्तखत करवाए और 50 लाख रुपए की मामूली रकम हर्जाने में धरवा ली। उस दिन से आज तक अवध के नवाबों ने अंग्रेजों से दोस्ती निभाई है, और जब कभी अंग्रेजों को किसी जंग में पैसों की जरूरत होती है तो अवध के खजाने खोल दिए जाते हैं। दोस्ती का हक इसी तरह अदा किया जाता है। फिर भी अंग्रेज सरकार को जब किसी नवाब से कोई शिकायत होती तो
नवाब गाजीउद्दीन हैदर की दरिया दिली से तो अंग्रेज इतने खुश हुए कि उन्हें बादशाह के खिताब से नवाजा, और यही वो ताज है जो वाजिद अली शाह ने नुमाइश में भेजा था। नवाब वाजिद अली शाह, काश तुम जानते कि अंग्रेज रेजिडेंट जनरल कुट्रम तुम्हारे लिए क्या मंसूबे बना रहा है। तुम कौन हो सर? जनरल वीला। Sir, have you ever seen a pigeon that has one black and one white wing? No, sir. Well now, Jaywan Khan, the keeper of the royal pigeons, received a kilat, a reward, I suppose, huh? Yes, sir. Of 2,000 rupees for producing a pigeon with one black and one white wing. I find this a very revealing document, Weston. It's an hour-by-hour account of the king's activities, dated the 24th of January. It's yesterday. Did you know that the king prayed 5 times a day? 5 is the number prescribed by the Quran, sir. Surely all Muslims don't pray 5 times a day. Well, not all, sir, but some do. The king being one of them. The king is known to be a very devout man, sir. Is he? His Majesty listened to a new singer, Mushtari Bai, and afterwards amused himself by flying kite on the palace roof. That's at 4 p.m. And the king goes to sleep for an hour, but he's up in time for the third prayer at 5 p.m. And then in the evening, where is it? Ah, yes, His Majesty recited a new poem on the loves of the bulbul. A bird, sir. The Persian nightingale. Mm-hmm. At a mushaira. What's a mushaira? A mushaira is a gathering of poets. They recite the new poems. See. Weston, you know the language. You know the people here. I mean, what kind of a poet is the king? Is he any good, or is it simply because he's the king that they say he's good? I think he's rather good, sir. You do, eh? Yes, sir. Do you know any of his stuff? Well, I know some, sir. Well, can you recite it? I mean, do you know it by heart? Recite it, sir? Yes, I'm not a poetry man. Many soldiers are, but I'm curious to know what it sounds like. I rather like the sound of Hindustani. Are they long, these poems? Not the ones I know, sir. Go on, man, out with it. Yeah. सदमा ना पहुंचे कोई मेरे जिस्म-ए-ज़ार पर, आहिस्ता फूल डालना मेरे मज़ार पर, हर चंद खाक में था मगर ता फलक गया, धोखा है आसमान का मेरे गुबार पर। Is that all? That's all, sir. Well, it certainly has the virtue of brevity. What the hell does it mean, if anything? He's speaking about himself, sir. Well, what's he saying? It's nothing obscene, I hope. No, sir. Well, what is he saying? Wound not my bleeding body, throw flowers gently on my grave. Though mingled with the earth, I rose up to the skies. People mistook my rising dust for the heavens. That's all, sir. Doesn't strike me as a great flight of fancy, I'm afraid. Doesn't translate very well, sir. What about his songs? He's something of a composer, I understand. Are they any good, these songs? They keep running in your head, sir. I find them quite attractive, some of them. I see. He's really quite gifted, sir. He's also fond of dancing, sir. Yes, so I understand. With bells on his feet, like notch girls. Also dresses up like a Hindu god, I am told. You're right, sir. He also composes his own operas. Doesn't leave him much time for his concubines, not to speak of the affairs of state. Does he really have 400 concubines? I believe that's the count, sir. And 29 mutter
wives? What the hell are mutter wives? Mutter wives, sir. They're temporary wives. Temporary wives? Yes, sir. A mutter marriage can last for 3 days, 3 months, or 3 years. Mutter is an Arabic word. And it means temporary? No, sir. No? It means a enjoyment, sir. Oh. Yes, I see. Most instructive. What kind of a king do you think all this makes him, Western, all these various accomplishments? Rather a special kind, sir, I should think. Special? I'd have used a much stronger word, Western. I'd have said a bad king. Frivolous, effeminate, irresponsible, worthless king. He's not the first eccentric in the world. Oh, I know he's not the first, but he certainly deserves to be the last. We've put up with this nonsense long enough. Eunuchs, fiddlers, notch girls, mutter wives, and God knows what else. He can't rule, he has no wish to rule, and therefore he has no business to rule. There I would agree with you, sir. Good, I'm glad to hear that. I had it in mind to recommend you for a higher position when we take over. Take over, sir? Take over, Weston. And any suspicion that you hold a brief for the king would ruin your chances. Remember that. बोल मिर्जा साहब, ये कहां से हाथ लग गई आपके? ये असली हम आप गुदड़ी में लाल समझिए बस. वो नखास के नुक्कड़ पर कबाड़िया है ना जी, उसे 50 रुपये में सौदा पटा. ये पसंद आई जी? अच्छी है. होनी चाहिए, मुंशी शमसुद्दीन की है. आप हमारे यहाँ आए ना तो हम आपको इससे भी अच्छी बतली दिखा. दीवान खाने में लगी थी बेगम ने जेट करके अपनी खाबगाह में लगा रखी है. जरा सूरज को सुनाया तो होता. साहब याद रखे, शतरंज का एक अहम उसूल है जो कभी तोड़ा नहीं जाता. कौन सा उसूल? जिस मोहरे को हाथ लगा लिया उसी का चलना लाजमी है. हद हो गई, हम तो हमेशा आप एक मोहरा उठाते हैं, पल भर सोचते हैं और फिर दूसरा मोहरा चलते हैं. यही करते हैं आप. पिछली बाजी में आपने उठाया घोड़ा और चला प्यादा, उसके बाद आपने उठाया रुख और ये. मत जाने दीजिए, गलती हो गई, आइंदे से ख्याल रखेंगे. आप खफा क्यों होते? चलिए चल चलिए. क्या बताओ, चल मेरे प्यादे. हुजूर, जवाई टोले के मुंशी नंदलाल तशरीफ लाए. ले आओ ना. आइए आइए मुंशी साहब. तस्लीमात तस्लीमात. तस्लीम. बड़े दिनों बाद याद फरमाया. मुंशी साहब, अभी अभी आपका जिक्र हो रहा था. बड़ी उम्मीद पाई है आपने. जरा नवाजी है हुजूर की. मुखिल तो नहीं हो रहा? ऐसी बातें कर रहे हैं आप.
आप आए तो ध्यान कहीं और जा ही नहीं सकता। जी हाँ, आप तशरीफ रखिए ना। नवाजी बाजी शुरू होने वाली। जी दरअसल तब तो मुझे चलना चाहिए। आवा नहीं, ऐसी क्या बात है। हम तो कब से खेल रहे हैं, ये चौथी बाजी है। अच्छा जी, आप बैठे ना। आइए। वाह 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 वाह, बादशाहों का खेल है हुजूर, खेलों का बादशाह। मुझे तो फख्र होता है कि ये हिंदुस्तान की इजाद है। जी ये ईरान से नहीं है? जी नहीं, हिंदुस्तान से गया और विलायत तक पहुंचा। खूब, आप तो शातिर निकले। आप लोग हिंदुस्तानी वजह से खेल रहे हैं ना, कोई और वजह नहीं है? जी हाँ, अंग्रेजी वजह। अब ये शतरंज भी कंपनी की अमलदारी में आ गई क्या? खूब खूब। वैसे मैंने ला मार्टिनियर के कॉलिन साहब से सीखी, मैं उन्हें उर्दू फारसी पढ़ाने जाता हूँ ना। अच्छा अच्छा, मुंशी साहब ये दोनों वजहों में फर्क क्या है? नवाज साहब को ज्यादा फर्क नहीं है। ये आपका वजीर जो है वो अंग्रेजी खेल में क्वीन यानी मलिका कहलाता है, और दोनों आमने सामने रहती हैं, और प्यादा पहली चाल में दो घर चल सकता है। दो घर? जी हाँ, दो घर। और मुखालिफ सिरे पर पहुंच जाए तो मलिका बन जाता है। कमाल करते हैं अंग्रेज। मगर इन तब्दीलियों से फायदा? बाजी झटपट खत्म हो जाती है। क्यों, उन्हें हमारा खेल सुस्त लगता है? जी हाँ, उन्हें हमारी सवारियां भी सुस्त लगती हैं, इसीलिए तो रेलगाड़ियां आने वाली है। और तार? जी हाँ, तार घर तो कब के आ गए, लेकिन मुझे एक आंख भी नहीं भाती। क्यों? बुरी खबरें जो फौरन पहुंच जाती हैं। बुरी खबरें? आपने कुछ सुना नहीं? हम सुनते उनते कुछ नहीं मुंशी साहब, खेलते हैं। मीर साहब, हंसने से बला नहीं टलेगी। सुना है कंपनी बहादुर अवध पे कब्जा करने वाली है। यही खबर देने को तो हाजिर हुआ था मैं। मुंशी साहब, आप अंग्रेजी वजह की शतरंज खेलते हैं फिर भी अंग्रेजों की चाल नहीं समझ सके। अरे भाई, ये नेपाल में लड़ाई, पंजाब में लड़ाई, अफगानिस्तान में लड़ाई, इन लड़ाइयों के लिए दरकार है पैसा, और कंपनी ठहरी कंगाल। पैसा लाए कहां से? अवध के बादशाह से। कैसे? बड़ी आसान तरकीब है जी। बादशाह से कह दो रियाया तुमसे खुश नहीं, पैसे भरो वरना कंपनी कब्जा कर लेगी। बादशाह ने चुप मुंह पैसे भर दिए, कंपनी ने सोने के सिक्कों की झनकार सुनी, ऐतराज बंद, बादशाह बहाल, कंपनी खुश। आपको लगता है इस बार भी कंपनी को पैसा ही चाहिए? और क्या, मक्तों को हमेशा पैसे के लाले पड़े रहते, और करें रेल और तार पर खर्च। आपका अंदाजा सही हो सकता है मीर साहब, लेकिन मुझे लॉर्ड डेलाउजी की नीयत पर शक है। सुना है उनकी फौज कानपुर तक आ चुकी है। यानी खुदा ना खास्ता जंग छिड़ गई तो? मीर साहब जी, जरा वो तलवार लाइए। तलवार? मैं तलवार लाइए ना, जरा मुंशी साहब को दिखलाइए। यू नहीं, ध्यान से निकालिए। जानते हैं आप ये तलवार किसकी है? जी नहीं। मीर साहब आप ही बताइए। ये तलवार मिर्जा साहब के दादा जान मरहूम के परदादा जान की है। वो और हमारे दादा के परदादा नवाब बुरहानुल मुल्क की फौज में सरदार थे। ऐसे जीवट थे दोनों कि अवध के दुश्मन थर थर कांपते थे उनसे। नवाब ने उनकी बहादुरी और जान निसारी के इनाम में जागीरें अता की थी, और उन जागीरों पर हम उनके नगर पोते आज तक ऐश कर रहे हैं। आखिर ऐसा सुरमाओं का कुछ खून हमारी रगों में भी तो दौड़ रहा होगा। क्यों नहीं साहब? खैर जो कुछ भी हो, हमें शतरंज खेलने से नहीं रोक सकते। राहुल वाला
हम जंग की बातें कर रहे हैं, इन्हें शतरंज की पड़ी है। फिक्र ने की जानी है साहब जी, शतरंज की इजाद भले हमने की हो, तरक्की अंग्रेजों ने दी। ज्यादा दो घर चलता है। नवाब साहब अब इजाजत दीजिए। अभी से हुजूर ने खेल के वक्त अंदर आने दिया, यही बहुत है। हमारे कॉलिन साहब जब खेलते हैं तो किसी की मजाले जो कमरे में दाखिल हो सके। मुंशी साहब आप जाकर अपने कालीन साहब से कह दीजिएगा, सिर्फ हिंदुस्तानी जबान सीखना ही काफी नहीं है, हिंदुस्तानी तहजीब सीखनी भी जरूरी है। जरूर जरूर। आदाब तस्लीम। आइए आइए। नवाब बुरहानुल मुल्क के रिसालदारों के नगरपोते अपने खेल की तैयारी में हैं, जबकि कहीं और एक दूसरे खेल की तैयारी हो रही है। To watch more of Bollywood entertainment, subscribe to Shemaroo Me now.